नमस्कार दोस्तों, आज हम आ गए हैं गुरु प्रसाद बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन ऑफिस में मिलते हैं इंजीनियर अतिकाय सिंह जी से। नमस्कार भैया जी। नमस्कार। अपने क्या क्या प्रोवाइड कराते हैं बिल्डिंग हम लोग कंस्ट्रक्शन में? बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन करते हैं, चाहे वो रेसिडेंशियल हो या कमर्शियल हो। उसके डिजाइनिंग, कंस्ट्रक्शन, रेनोवेशन और इंटीरियर सभी चीजों में हम लोग डील करते हैं। अपनी कंपनी को कितने साल हो गए? मेरी कंपनी को लगभग 7 साल हो गए। 7 साल से हमारी कंपनी लगातार ग्रो कर। और ये कंपनी बरेली के अलावा और कहीं भी सर्विस प्रोवाइड कराती है क्या? मेरी कंपनी बरेली के ऑल ओवर यूपी, दिल्ली, उत्तराखंड में सर्विस प्रोवाइड कराती है। हम लोग इलाहाबाद, प्रेजेंट टाइम में अयोध्या हम लोग प्रोजेक्ट कर रहे हैं। पीलीभीत, पूरनपुर, बदायूं, आसपास के शहरों में भी हम लोगों ने काफी कंस्ट्रक्शन किया हुआ है। रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट में अधिक हमारी डीलिंग रहती है। कमर्शियल के हम लोग होटल्स, बैंकेट हॉल्स और स्कूल कॉलेज में भी डील कर चुके हैं। एसी ब्लॉक में डील करते हैं। अंबुजा, जेके, बिरला के एसी ब्लॉक्स आते हैं, एडहेसिव से लगाया जाता है। मेरी कई बिल्डिंग अब एसी ब्लॉक से बनी है। इस एसी ब्लॉक का क्या फायदा है भैया जी, थोड़ा सा बताएं। इसमें हीटिंग आपकी कम होती है और ये लाइट वेटेड रहता है। इसमें लेबर कॉस्ट कम आती है। अधिकतर कमर्शियल प्रोजेक्ट में ज्यादातर यूज होता है। कंपनी के डायरेक्टर इंजीनियर अतिकाय सिंह जी ने वर्तमान महापौर डॉक्टर उमेश गौतम जी से बेस्ट कंस्ट्रक्शन कैटेगरी में बरेली आइकन अवार्ड भी प्राप्त किया है। साथ ही इंजीनियर अतिकाय जी ने बेस्ट कंस्ट्रक्शन अवार्ड के कई पुरस्कार प्राप्त किए हैं। इसे कुशल व्यवहार के इंजीनियर अतिकाय जी और गुरु प्रसाद बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन को सेवा का अवसर अवश्य दें। एड्रेस रामपुर गार्डन, कार बाजार चौराहा, बरेली।